अरे बेबी, तुम जब बात मारते हो मेरे सामने मारो, क्योंकि तेरे बात में ना इतना खुशबू आते हैं ना, मेरे को बहुत अच्छा लगता है। हाँ बेबी, पार्क आया था प्रैंक करने के लिए, लेकिन अभी मेरे मुझे देख के ना लड़की लोग सिर्फ हंसता है। अरे कल मोना का शादी था ना, क्या क्या खा लिया यार, पीछे से डायरेक्ट हो गया, सिर्फ निकलता है मेरा। अभी हटा नहीं जा रहा है मेरे। हाँ अभी सामने दो तीन लड़की है, ठीक है, जा रहा था हम पीछे से। तो मेरे बहुत प्रॉब्लम हो रहा है यार। पार्क आया था प्रैंक करने के लिए, लेकिन अभी मेरे मुझे देख के ना लड़की लोग सिर्फ हंसता है। अरे कल मोना का शादी था ना, क्या क्या खा लिया यार, पीछे से डायरेक्ट हो गया, सिर्फ निकलता है। अरे टाटी नहीं, पात निकलता है यार, डायरेक्ट हो गया। क्या करूँ, लड़की लोग हंस रहा है यार। अरे जोर से हो रहा है यार, जोर से हो रहा है। हाँ, और खाने में क्या क्या दिया मेरे को पता नहीं है यार, खा लिया, दबा के खा लिया। अभी दबा के पात निकल रहा है मेरा, सिर्फ पात निकलता है टाँट करके। पार्क में ना सब लड़की हंस रहा है, प्रैंक टैंक कुछ भी नहीं हो रहा है यार, सिर्फ पात निकलता है मेरा। क्या करूँ, ऐसे प्रैंक कर लूँ क्या? अरे रुक नहीं हो रहा है बे, निकाल रहा है, सिर्फ निकाल रहा है बे, डायरेक्ट हो गया। बोला ना तो दवा कब है? नो। अरे लेकिन हंस के पागल हो रहा है यार, इसलिए बैठ के बात कर रहे हो तुम्हारे साथ। जो अमल है ना, उसका बर्थडे गया था, क्या उल्टा सीधा खा लिया भाई। उसके खाने के बाद जहाँ पे जाता हूँ ना, पात करके सिर्फ पात निकलता है मेरा। अभी हटा नहीं जा रहा है मेरे। हाँ अभी सामने दो तीन लड़की है, ठीक है, जा रहा था हम पीछे से, पूरा डायरेक्ट हो गया, फाँक के निकल गया। क्या करूँ बोलो? अरे क्या करूँ, अभी कुछ दवाई बोलो ना यार, बंद नहीं हो रहा है। हाँ मेरे सामने अभी दो तीन लड़की बहुत हंस रहा है, लड़की लोग हंस के पागल हो रहा है, क्योंकि मेरा नहीं रुकता है यार। नहीं रुकता है मेरा, क्या करूँ।